आप चक्कर मार लिए 2-3 काम तो मेरा जितने मर्जी करवा, मैंने मौका में रोकड़ा मिलना चाहिए। सेठ को आज बात करूँ मैं तेरे, हम खुला हम चल भाई चल खुल जा साले। क्या बना भाई बताइए, हैं क्या बनाएगी? अपना बवाल है इसमें, क्या चुरी पड़ी है यार। खोल पूरा ही क्रैक हो रहा है क्या बेंच है? अब तेल डाल दे बढ़िया ये। तेल और डाले मैं साफ हो जाएगा। यार ये आओ भैया ना 8 नंबर बोल कहाँ टेक लिए वो ये देखिए। अरे चाहिए यार बैटरी तो इनका लो, इनका इनके 4-5 महीना कटवा दे यार। 1000 रुपया की है पुरानी लेके 4000। चलो अभी बताऊंगा फिर मैं। 2500 2000 का फिल्टर डाले मैंने, कंप्रेसर का रिंग डाल देते हैं, चिंग मशीन की डाल देगा। मैंने काम करा इस गाड़ी का, भैया छिक मशीन करवा रहा हूँ, छिक मशीन खुलवाई है पूरी। हाँ ले लो बैटरी जो है बाबू तो पूछे के गाड़ी में वाले। हाँ पाना ले तेरे का मैंने बाबू दवा जोड़ा हटा दे। और मैंने की जाको बाल खराब है, बाल सही करवा, चिमनी चौके है, वेल्डिंग होगी वो का जपत ना है बाबू। हम काउते भैया ना जपत ना है काउते, ये बात तो ये बात के अंदर भैया जपता नहीं है ना कि किसी से नहीं। तो तू लाऊं साफ कर सब नहीं आऊंगा और क्या होगा। आएगो आएगो
मिनट लगा। आएगो हाँ भाई चल ले चल। उड़ा और उड़ा आ रहे हैं। मिला के छोड़ दे। इसको क्या कर काट के लगाना अच्छा ही। डाल दे ले स्लिप मत करिए। हाँ? हाँ दवा